अभी सवेरे के 5:40 हुआ है और मैं और एक मेरा फ्रेंड जो मैं पिकअप करने वाला हूँ टीरापड़ा से, मतलब मेरे फ्रेंड के दोस्त के घर से, हम दोनों आज जा रहे हैं एक राइड के लिए कोरापुट। और बहुत कुछ एक्टिविटी हो रहा है। हाँ तो फ्रेंड, अभी हम निकल चुके हैं कोरापुट के लिए। हमारा जर्नी स्टार्ट हो चुका है, मेरे दोस्त और मैं। आप लोग एंजॉय करो। जहाँ पे भी इम्पोर्टेंट आएगा मैं आपको बारी बारी बताता रहूँगा। बहुत अच्छा लगता है।
पहले रुके थे नाश्ता करने के लिए। नाश्ता करना होगा अभी हम भवानी वरना पहुंच चुके हैं। एक्चुअली ये जो सीन कुछ भी देख रहे हैं आप, ग्रीनरी देख रहे हैं, कुछ सीनरी दिख रहे हैं, कहीं से कुछ वाटरफॉल वगैरह छोटा छोटा, कुछ नाला झरना दिख रहा है, कुछ भी दिख रहा है ना, दिन अच्छा कर देता है, पूरा खुल जाता है दिमाग, पूरा फ्रेशनेस भर जाता है दिन में। थोड़ा सा तो जैम होगा ना, कट जाएगा पूरा, है कि नहीं बोल।
फोर व्हीलर भी नहीं जा सकता, ऊपर से घाट की चढ़ाई। थोड़ा स्लो हो जा भाई। हम सारी गाड़ियों को इज्जत देना चाहिए, जो बड़े गाड़ी होते हैं उनको थोड़ा सा रास्ता दे देना चाहिए, क्योंकि उनका गाड़ी भारी भरकम होता है, ऊपर से लोड होता है, तो उनको थोड़े से रास्ते में जगह दे देने से उनके लिए बहुत सेफ्टी रहता है। और हम छोटे गाड़ी हैं, हम कहीं से भी निकल सकते हैं, इसमें कोई तकलीफ नहीं होगा। इसीलिए बोल रहा हूँ, जितने भी मेरे ये वीडियो देखेंगे और देख रहे हैं, सबको यही गुजारिश है, जब भी कोई बड़ा गाड़ी आए तो उसको थोड़ा सा रास्ता दे दीजिए।